ओ ओ ओ, ये देखो, सामने जंगली जानवर एक दूसरे के ऊपर आग की लपटें छोड़ रहे हैं। ओ ओ, इन बचुआ का तो दूध ले लिया जंगली जानवर ने। ओ ओ, उड़ी बाबा, अब का होइगवा। ओ ओ ओ, डोरेमोन पे तो भालू ने हमला कर दिया। ओ ओ, ये तो कितना बड़ा जानवर है। ओ, ये क्या है? ओ, ये तो गाय है। अरे अरे अरे, जंगली जानवर हटो यहाँ से। अरे, बचुआ का दूध ले लिया है इसने तो। ओ ओ ओ, ये क्या होइगवा। अरे अरे, ऐसा नहीं करना था। ये सबको कैसे छुड़ाएंगे? उड़ी बाबा, अरे अरे, हाथी दादा, हमारे बंदर Uh-oh. मामा, उड़ी बाबा, हल्क के ऊपर तो इन लोगों ने चढ़ाई कर दी है। हल्क हमारा तो गिर जाएगा। हल्क, खड़े हो जाओ, तुम्हारे पास ढेर सारी ताकत है। मारो इन सबको, गुर्रा के मारो। और ये हमारा हल्क हो गया है रिचार्ज। और अभी ये किसकी भी नहीं छोड़ सुनेगा, इन सबको नहीं छोड़ेगा। मारो इन सबको। उड़ी बाबा, इसका तो खात्मा हो गया। मारो मारो मारो। अयो, मेरी बोतल दे दो जी। ये लो तुम्हारी बोतल। अभी तुम्हारी खैर नहीं, तुमको तो एक ही झटके में हमारा हल्क हवा टाइट कर देगा। और ये हल्क फिर से रिचार्ज होता हुआ अपनी पूरी ताकत लगाते हुए कर रहा है हमला। और ये तो हो गया क्लीन बोल्ट। मारो और तेजी से मारो। उड़ी बाबा, हमारा हल्क तो इसके ऊपर बैठ गया। वाह, वेरी गुड। मारो मारो मारो, छोड़ के आओ इसको। भागो यहाँ से, तुम सब भागो। ओ नो, हल्क तो गिर गया, पर जंगली जानवर तो भाग गया। अभी इस डोरेमोन को बचाने की बारी है। उड़ बाबा, और तेजी से मारो इन सबको। अयो, मारो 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 सबको, और तेजी से मारो। भागो यहाँ से, बंदर मामा आएंगे। और ये डोरेमोन ने तो हल्क के ऊपर हमला कर दिया। अरे डोरेमोन भागो। वाह, और ये क्लीन बोल्ड। ओ ओ, ये तो डोरेमोन ही क्लीन बोल्ड हो गया है। चलो चलो चलो, इन बबुआ की बोतल को बचाते हैं। आ जाओ, मारो, पकड़ लो इसको। ओ ओ, इसको तो एक ही लात में, एक ही गुस्से में क्लीन बोल्ड कर दिया है। इसकी तो मार मार कर खटिया ही खड़ी कर दी है। मुंह बंद करो और भागो यहाँ से, वरना फिर से पिटाई होगी तुम्हारी। अरे अरे, क्यों रूठे हुए हो? इस तरफ आ जाओ। अच्छा चलो, तुम पहले दूध पी लो। अरे, ये दोनों जंगली जानवर सामने झगड़ा कर रहे हैं। चलो इन लोगों की फाइट करवाते हैं। ओ ओ, अभी ये बबलू हमारा शेर बब्बर, इसको मारते हैं। चलो, इसको तो सांप ने जकड़ के रखा है। आ जाओ सांप, तुम्हारी तो खैर नहीं। ये हल्क तुम दोनों में से किसी को नहीं छोड़ेगा। बबलू भी बदमाश है और सांप भी बदमाश है। आ जाओ, मारो मारो, दोनों को मारो। और ये सांप को हमने उठा लिया है और अभी हम इसको छोड़ के आएंगे जंगल में। आ जाओ, भागो यहाँ से। चलो, ये तो जंगल में चला गया है। अभी बबलू की बारी है, बबलू की भी पिटाई होगी। बबलू भी किसी की बात नहीं सुनता है। मारो मारो, इसका थोबड़ा लाल कर दो। ओ ओ, अभी बंदर मामा की बारी है। हिफाजत कर लो अपनी, वरना तो बहुत मार पड़ेगी। अरे अरे, हल्क ने तो बैठ बैठ के मारा है, उसका मुंह ही पूरा सुझा दिया है। चलो, बबलू तो गया। अभी ये है टिंकू मिंकू। ठीक से बैठ जाओ, अपनी टोपी संभाल लो, टोपी पहन लो। वाह, देखो दोनों कितने प्यारे लग रहे हैं। वाह, चलो हम लोग खेल खेलते हैं। ओ ओ, चलो ये डोरेमोन को घुमाते हैं। घुमो डोरेमोन। अरे अरे अरे, डोरेमोन की तो हालत ही खराब है, ये तो नहीं घुमा। ओ ओ, ये तो हम भूल ही गए। ये गैया मैया को तो हमें बचाना है। चलो चलो चलो, हम बुलडोजर को बुलाते हैं।
ओ ओ, बुलडोजर तो क्रैश हो गया और हमारी गाय को हमने बचा लिया है। ये चलो हम इन जंगली जानवर के ऊपर इसको रख देते हैं। और बबुआ तुम इधर बैठ जाओ, इन लोगों को बाहर मत निकलने देना। चलो हमारी दूध की बोतल जो खाली हो गई है उसको हम रिफिल करवा देते हैं। कहाँ गई हमारी दूध की बोतल? ओ ओ, ये क्या हो गया? हमारा ट्रक उल्टा गिर गया था, हमारा सब सामान नीचे गिर गया है। अब हमारी कौन मदद करेगा? कोई है तो आओ हमारी मदद करो। ओ ओ बंदर मामा, एक्सीडेंट हो गया हमारा, हमारा तो नुकसान हो गया। अब हम क्या करेंगे? और ये हल्क भी यहाँ पर लेटा हुआ है, कुर्सी में फंसा हुआ है, क्या करेंगे हम? ओ ओ, चलो कुर्सी को निकालते हैं हम। और ये हमारा हल्क फिर से खड़ा हो गया और ये घुर्राते हुए आ गया है ये हमारे बंदर मामा के ऊपर हमला करने के लिए। बंदर मामा आज बहुत परेशान कर रहे हैं। भागो यहाँ से भागो, वरना और तेजी से तुम्हारी पिटाई होगी। वेरी गुड, इसकी अकल ठिकाने आ गई है। अभी इसको छोड़ देते हैं और जाओ अपना स्कूटर लेके भागो अपनी जगह पे। और चलो अभी हम इनकी हेल्प करते हैं, ये सारा सामान इनका लोड करवा देते हैं। हमारी गाड़ी पहले से ही ओवरलोड थी, ये गाड़ी में अब सब सामान नहीं आएगा। जो सामान बचा है उसका हम क्या करेंगे? कोई बात नहीं, तुम ये सामान लेके जाओ, मैं दूसरा ट्रक का इंतजाम करता हूँ और दूसरा ट्रक लेके आता हूँ। ओके, मैं लेके जाता हूँ, आप दूसरे ट्रक में माल लोड करें। और ये आ गया हमारा दूसरा ट्रक, इसमें हम माल लोड कर देते हैं। और ये हमने कुरकुरे और बिस्किट्स भर लिए हैं और ये पहुंच गए हैं अपनी जगह पे। उड़ी बाबा, जंगली जानवर ने सारे कंचे गिरा दिए और कंचों पर फिसलकर हमारा कैप्टन अमेरिका भी घायल हो गया है। ओह नो, इसको तो बहुत चोट लगी है और जंगली जानवर ने तो मुंह में पहिया घुसा लिया है। आग की लपटें तेजी से फेंक रहा है। ओह नो, हमें तो इसकी पिटाई करनी पड़ेगी। चलो मदद बुलाते हैं। ओह नो, अरे ये हमारा थोर तो यही रास्ते से चल के आ रहा है। ओ फिसलता हुआ संभलते हुए आ गया है हमारा थोर। और थोर ने अपना हथौड़ा निकाला है और तेजी से पिटाई कर रहा है जंगली जानवर की। मारो इसको और तेजी से मारो। वेरी गुड, चलो अब बच्चू भागो यहाँ से, मुंह बंद करो, आग की लपटें निकालता है बेशरम, भागो यहाँ से। ओह नो, ये तो गाय के पास पहुँच गया। और ये क्या? ओह नो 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 नो, गाय ने तो जेसीबी के ऊपर हमला कर दिया है। ओह नो, जेसीबी ने गाय को अगवा कर लिया है। ओह नो, चलो थोर, तुम सबसे पहले जंगली जानवर की पिटाई करो। यहाँ पर गाय के ऊपर हमला करने आया है, उसके बाद हम पिटाई करेंगे जेसीबी की। गाय को हाईजैक कर लिया है, शर्म नहीं आती है? भागो यहाँ से, दोबारा यहाँ पर मत दिखना। ओह नो, चलो हम कैप्टन अमेरिका इनको यहाँ पर खड़ा कर देते हैं और ये कंचों से भरे ट्रैक्टर को हम यहाँ से रवाना कर देते हैं, वरना फिर से कोई और भी फिसल सकता है। और ये हमारा ट्रैक्टर गया अपने घर। ओह नो, ये जेसीबी ने तो हाईजैक कर लिया है गाय को। ओ कैप्टन अमेरिका, तुम्हें ये गाय को बचाना पड़ेगा। चलो अपना रडार स्टार्ट करो और रेडियस से इन सब की पिटाई कर दो, जेसीबी के ऊपर हमला बोल दो। वाह, वेरी गुड कैप्टन अमेरिका, तुमने हमारी गाय को बचा लिया है। तुम उसको पीटो, हम गाय को अपना काम सौंप देते हैं। गाय चलो ये बोतल में दूध भर लो। और ये हमारा कैप्टन अमेरिका फिर से हमला करते हुए। ओह नो, ये बेबी क्यों रो रहा है? ओह नो, ये सुपरमैन क्यों खड़ा है बेबी के चेयर पर? ओह नो, कुछ तो गड़बड़ है। ओह नो, मुझे लगता है ये डुप्लीकेट सुपरमैन है। सुपरमैन बच्चों पर हमला नहीं करते। ओह नो, ये भालू ने तो बच्चों पर हमला कर दिया है। ओह, इस साइड भी भालू है। ओह नो, अरे हल्क के ऊपर तो सांप ने हमला कर दिया है। ओह नो, यहाँ पर तो बहुत मुसीबत आ गई है। ओह नो, चिंटू के ऊपर बबलू ने हमला कर दिया है। ओह नो, और बबलू कितना घबरा गया है। चलो कैप्टन अमेरिका, हमारी मदद करो। सबसे पहले ये नकली सुपरमैन की पिटाई करो। वाह, कैप्टन अमेरिका के शील्ड के वार से पहले ही वार में घायल
हमारा सुपरमैन, नकली सुपरमैन की पिटाई करो, बहुत तेजी से पिटाई करो। ओह वाह, मुझे कुछ दिखा, यहाँ पर तो कुछ है, चलो उसको ढूंढते हैं। सबसे पहले हम बेबी को चेयर के ऊपर बिठा देते हैं और देखते हैं और क्या है हमारे पास। ओह वाह, ये देखो यहाँ पर तो एक बस है और बस में तो आयरन मैन है। आयरन मैन आ गया है, अभी सभी जानवरों की पिटाई करेगा। मारो मारो मारो, बच्चों के ऊपर हमला करके बैठे थे ये लोग। मारो मारो मारो, इतनी तेज से मारो इसकी तो नानी याद आ जाए। पीटो और तेजी से पीटो। वाह, इन सबकी तो खटिया ही खड़ी हो गई है। चलो ये हमारा ट्रैक्टर है, उसमें हम ये सारे जंगली जानवरों को भर देते हैं। आ जाओ, इसमें बैठ जाओ। और वो हमारा नकली सुपरमैन है, उसको भी हम इसमें बिठा देते हैं। सबकी हवा टाइट हो गई है ना। ओ अभी हमारा हल्क बाकी है। चलो थोर, आ जाओ, हमारे हल्क को बचाओ। मारो अपने हथौड़े से सांप को। वेरी गुड, ये हमारे बबलू को भी मारो, चिंटू को परेशान कर दिया है। मारो मारो मारो। वाव, थोर के एक ही हथौड़े के वार से सब लोग घायल हो जाते हैं। वाव, चलो चलो चलो, हम ये सांप को उठा के रख देते हैं हमारे जंगली जानवरों के ट्रैक्टर में और इसमें तो हम बबलू को भी भर देते हैं। आ जाओ, भागो सभी यहाँ से। ओ नो ओ नो ओ नो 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 नो, ये सब क्यों रो रहे हैं? ओ नो, ये जंगली जानवरों ने तो कब्जा कर लिया है जेसीबी पर और चला रहा है इन बच्चों पर। ओ नो, अरे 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 अरे, ये क्या हो गया है? ये कैसे होगा सब? अरे अरे, ऐसा नहीं करते हैं, बच्चों के ऊपर हमला नहीं करते हैं। मत करो जंगली जानवर, ऐसा मत करो प्लीज, यहाँ से हट जाओ। जंगली जानवर बच्चों के ऊपर ऐसे हमला नहीं करते हैं। ओ नो, ये क्या? ओ ये तो कुछ स्पेशल कैरेक्टर के स्पेशल औजार लग रहे हैं मुझे। ओ नो, ये देखो अपने सुपर हीरो को बुला रहा है शील्ड। ओ ये किसका हो सकता है? और इधर से एक हथौड़ा भी है, ये सब किसका होगा? ओ नो, हमारे बबलू के ऊपर तो सांप ने हमला कर दिया है। ओ नो, यहाँ पर दो बस के बीच में टक्कर करवा के कुत्ता बैठ गया है उसके ऊपर। ओ नो, इन सबको तो बचाना पड़ेगा। ओ नो, यहाँ पर इन लोगों के कैप्टन अमेरिका कहाँ गया? चलो ढूंढते हैं। ओ नो, इतना बड़ा जंगली जानवर, और ये क्या हमारे सारे सुपर हीरो तो यहाँ पर सो रहे हैं और ये जंगली जानवर तो मुंह में से आग की लपटें निकाल रहे हैं। ओ नो, ऐसा नहीं करते। चल बुड़बक, हट यहाँ से, परेशान करके रखा है। अरे अरे, इन सबको तो बचाना ही पड़ेगा। और ये हमारा सुपर हीरो एंट्री लेते हुए हमारा सुपरमैन सबसे पहले एक ही झटके में मार गिराता है जेसीबी में चढ़े जंगली जानवर को। वाह, और ये उतरा हमारा सुपरमैन और 1 2 और तीसरी छलांग पे ऑल आउट। और ये जंगली जानवर को पीटते हुए हमारा सुपरमैन ने बना लिया है रिकॉर्ड। और ये जंगली जानवर मुंह फाड़े हुए, शर्म नहीं आती है, आग की लपटें निकाल रहा है। और ये बड़ा वाला जंगली जानवर तो बहुत ही तेज लग रहा है। सिर्फ सुपर हीरो से काम नहीं चलेगा, हमें तो और भी सुपर हीरो को बुलाना पड़ेगा। इन सबको भी पीटते हैं और अपने अपने सुपर हीरो को उनके पावर्स दिला देते हैं वापिस से। ओ ये तो थॉर का हथौड़ा है। चलो थॉर, खड़े हो जाओ, अपना हथौड़ा ले लो और काम पे लग जाओ। इसको पीटो, बहुत तेजी से पीटो। आपके ऊपर हमला कर दिया था इसने, मारो मारो मारो। वाह, वेरी गुड, और तेजी से पीटना था इसको। चलो चलो चलो, ये जंगली जानवरों को तो हम फिर से हमला कर देते हैं, जेसीबी को भेज देते हैं अपने घर पर। और ये हमारे बच्चों को सेफली हमारे डंपर में भर लेते हैं। वाह, कितने प्यारे बच्चे हैं। ओ वाह, चलो चलो चलो, ये हमारा आयरन मैन है, वो भी जाएगा और बबलू के ऊपर से सांप को निकालेगा। अरे आयरन मैन, बबलू को नहीं पीटना है, सांप को पीटो। मारो इसको और तेजी से मारो। वाह,
चलो ये शील्ड हम दे देते हैं कैप्टन अमेरिका को, और ये हमारा कैप्टन अमेरिका हो गया है शील्ड के साथ रेडी। फुल ताकत के साथ इसने तो पीट दिया है ये कुत्ते को। दोनों बस के बीच में लड़ाई करवा दी और उसके ऊपर चढ़ के बैठ के हंस रहा था। शर्म नहीं आती है? मारो इसको और तेजी से मारो। वाह देखो, चलो अभी हम दोनों बस को खड़ा करते हैं, स्कूल बस को भेजते हैं स्कूल में, सिटी बस को भेजते हैं सिटी में। ओ ट्रैक्टर आ गया है, इसमें हम सारे जंगली जानवरों को लोड कर देते हैं। आ जाओ सारे जंगली जानवर, बैठ जाओ इसमें। अभी दोबारा तूफानी परेशानी कुछ मत करना, वरना और तेजी से सारे सुपर हीरो फिर से तुम लोगों की पिटाई करेंगे। चलो भागो जंगल में सब, यहाँ से भागो।